हेलो माय डियर फ्रेंड्स, वेलकम टू नेवर गिव अप। और आज की वीडियो में हम सीखेंगे इंग्लिश का जो लेटर ओ है, जो वॉवल है, उसको कब हम अ पढ़ेंगे, कब ओ पढ़ेंगे एंड कब आ पढ़ेंगे और कब ऊ पढ़ेंगे। तो इसको हम सीखने वाले हैं और आपको पता है 4 तरीके से इसको लेटर ओ को पढ़ा जाता है। इसकी 4 साउंड आती है इंग्लिश में। तो जैसे ये है बुक, ऑटो, डॉग, ट्यूटर, लेसन। तो बुक में ऊ पढ़ रहे हैं, ऑटो में ओ पढ़ रहे हैं, ठीक है ये वाला। डॉग में आ पढ़ रहे हैं और ट्यूटर में आ पढ़ रहे हैं और लेसन में भी ये वाला आ पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो इसके कुछ रूल्स हैं, उनको हम आज सीखेंगे और आई होप आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कि कहाँ पे ओ को क्या पढ़ना है, ठीक है। लेकिन उससे पहले अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, और अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब द चैनल एंड हिट द बेल आइकन सो दैट यू कैन गेट द न्यू वीडियोज़, ठीक है। तो आइए जानते हैं पहला रूल इसका। जिसका पहला रूल है कि ओ को कब आ पढ़ना है, ओ पढ़ना है, या ये वाला आ पढ़ना है या ऊ पढ़ना है। इसका पहला रूल है, थोड़ा मैं इसका कलर आपके लिए चेंज कर देता हूँ क्योंकि यहाँ पे कलर अच्छा नहीं लग रहा है। तो जब ओ दो कॉन्सोनेंट के बीच में आता है तो इसको क्या पढ़ना है, अ, ठीक है, अ। जब को ओ जो है दो कॉन्सोनेंट, कॉन्सोनेंट मतलब व्यंजन के बीच में आता है, ठीक है। तो आपको पता है इंग्लिश में 5 वॉवल्स होते हैं और 21 क्या होते हैं, कॉन्सोनेंट्स होते हैं, ठीक है। तो इसका देखो एग्जाम्पल है, इसके फर्स्ट वाले के एग्जाम्पल हैं कि जब जैसे ये है डॉग, ठीक है, फॉग, गॉड, हॉट, हॉट नहीं बोलना है, होट नहीं बोलना है, हॉट, ठीक है, आ। डॉग, फॉग, गॉड, हॉट। तो अगला रूल देखते हैं। सेकंड जो रूल है, जब ओ के बाद, ठीक है, सेकंड रूल है कि जब ओ के बाद कॉन्सोनेंट आता है, ठीक है, और फिर उसके बाद क्या आए, ई आए। ओ के बाद एक कॉन्सोनेंट आया, फिर ई आया, तो ओ को क्या पढ़ना है, ओ, ठीक है। ध्यान रखना, जब ओ के बाद क्या आता है, एक कॉन्सोनेंट आता है और फिर ई आता है तो उसको ओ पढ़ा जाता है। इसके एग्जाम्पल देख लो, ये हो गया फोन, कॉर्ड, रोप, कॉन, ठीक है। तो यहाँ पे इसके बाद कॉन्सोनेंट एन आ रहा है, यहाँ पे डी आ रहा है, फिर ई आ रहा है, यहाँ पे एन के बाद फिर ई आ रहा है, यहाँ पे पी के बाद ई आ रहा है, यहाँ पे एन के बाद ई आ रहा है। तो यहाँ पे क्या पढ़ना है, ओ। जहाँ पे ऐसा होता है पहले कॉन्सोनेंट आता है इसके बाद और फिर ई आता है, ठीक है। नेक्स्ट जो रूल है ये वही वाला रूल है, इसमें कुछ और भी है एक्सेप्शन। इसमें थोड़ा सा ये था, ये मैं लिखना भूल गया था, इसमें कम, तो इसमें आ पढ़ा जा रहा है जबकि इसके बाद क्या आ रहा है, कॉन्सोनेंट आ रहा है फिर ई आ रहा है। तो ये कुछ अपवाद है इंग्लिश में, इन पे ज़्यादा ध्यान नहीं देना है, इनको केवल याद रखना है। नेक्स्ट है, जब किसी शब्द के अंत में आता है ओ तो इसको क्या पढ़ना है, ओ, ठीक है। वही जब एन और ई आ रहा था या कॉन्सोनेंट या ई आता है, तो जब किसी शब्द के अंत में ये ओ आता है तो इसको क्या पढ़ा जाता है, ओ, ठीक है। ओ ही पढ़ा जाता है जैसे इसको बोला जाता है, जैसे ऑटो, फोटो, मैंगो, हीरो, जीरो। बहुत सारे ऐसे और वर्ड्स भी हैं, आप देख सकते हैं। नेक्स्ट जो रूल है वो है कि कब इसको जो है आ पढ़ा जाता है, ये भी है। तो आपने देखा होगा ओ को हम आ भी पढ़ते हैं, ठीक है। तो जब ओ के बाद में या अंत में क्या आता है, एन या आर, ये ध्यान रखना है। तो ओ को क्या पढ़ना है, आ। जब ओ के लास्ट में क्या आएगा, एन या आर आता है तो इसको आ पढ़ा जाता है। देखो एग्जाम्पल, दो ही याद रखना है, एक तो आर और एक एन। अगर ये ओ के बाद आ रहे हैं तो ओ को क्या पढ़ा जाएगा, आ, ठीक है। एग्जाम्पल देखो, ट्यूटर, इंस्पेक्टर, आर, लेसन, फैशन, मेंशन। तो यहाँ पे ओ के बाद दिख रहे होंगे आप लास्ट में एन, आर, आर, एन, एन, ये ध्यान रखना है। तो जब ये ओ के बाद आते हैं तो ओ को क्या पढ़ना है, आ। नेक्स्ट रूल है, बस ये लास्ट है आज का। तो अगर ओ के बाद क्या आता है,
नहीं, जब 2 बार ओ आता है तो इसको क्या पढ़ते हैं? ओ। ये तो ज़्यादातर लोगों को पता रहता है। तो जब ओ 2 बार आ जाता है तो उसको क्या पढ़ते हैं? छोटा वाला ओ। ठीक है, जैसे बुक, हुक, लुक, फुट, फुट पढ़ना है इसको, फुट। ठीक है, लुक, टुक। तो ऐसे बहुत सारे वर्ड हैं। तो आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और ये अच्छा भी लगा होगा कि कैसे ओ को पढ़ा जाता है। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर करना। थैंक यू फॉर वॉचिंग।